बर्फ की अथाह चादरों के नीचे एक नन्हा-सा पत्थर सहस्राब्दियों से जमे हिमखंड की गोद में सो रहा था। किसी दिन रात के फ़िर का उसे भान न था, बस बर्फ की ठंडी गोद और समय की नीरव गति। जब ग्लेशियर पिघला, वह पत्थर दरकते शिखर से टूटकर नीचे लुढ़का। पहली बार उसने सूरज की नर्म किरणों को अपनी ठंडी देह पर नाचते देखा और सोचा, कितनी क्षणभंगुर है यह गर्मी और कितनी पुरातन मैं। बहती धारा उसे एक नीलांबर झील तक ले आई। जल की सतह पर उतरती हर छवि, बादल, पक्षी, प्रेमी जोड़े उसके सम्मुख बनती बिगड़ती रही। झील के तट पर इंसान अपनी नावें बांधते, गीत गाते, वादे करते और बिछड़ते रहे। पत्थर ने देखा कि हर लहर पुराने निशान मिटा देती है, फिर भी झील कभी खाली नहीं होती। उसने निष्कर्ष निकाला, मानव स्मृतियां लहरों सी हैं, टकराती हैं, मिटती हैं, पर जल स्वयं अमिट रहता है। मूसलाधार वर्षा में उछलता बहता पत्थर घने जंगल की मिट्टी में धंस गया। चारों ओर जीवन का अनगिनत कोलाहल, पत्तों की सरसराहट, जीवों की पुकार, प्रस्फुटित बीजों की चुप्पी। उसने 2 पीढ़ियों तक पेड़ों को गिरते उगते देखा, युद्धरत बीलों को रक्त बहाते पाया, फिर उन्हीं मैदानों में नई सभ्यताएं उगती देखीं। वह बुदबुदाया, संसार का स्वांग बदलता रहता है, पर ध्वनिहीन मिट्टी ही वह मंच है जो कभी ढहता नहीं। कालांतर में बवंडर ने उसे उड़ाया और वह अनंत रेगिस्तान में आ गिरा। दिन की तपिश और रात की जड़ शांति दोनों ने उसे कांच सा तपाकर दरारों से भर दिया। कहीं दूर कारवां गुजरते, रेत पर पगचिह्न छोड़ते और ओझल हो जाते। नमक भरे आंसुओं से पत्थर ने महसूस किया कि यहाँ समय भी लंबी सांसें लेता है। वह सोचने लगा, जहाँ जीवन विरल है, वहाँ अस्तित्व का अर्थ और गहन हो जाता है। फिर भी रेत में हर कदम आखिरकार समा जाता है। एक सूखी आंधी के बाद पत्थर आधा मिट्टी में गड़ा, आधा खुले आकाश तले चमक रहा था। पीछे मुड़कर उसने अपनी पूरी यात्रा याद की। हिम का ठंडा आलिंगन, झील के दर्पण, जंगल की धड़कन, रेगिस्तान का सन्नाटा। उसे अनुभूति हुई कि मनुष्य ने भले ही महल बनाए, युद्ध रचे, प्रेम गीत गाए, सब कुछ समय की रेत में फिसल गया। केवल धरती की चट्टानी निस्पंदता और प्रकृति की सतत लीला शेष रह गई। उसने अंतिम बार मूक हंसी हंसी और स्व से कहा, मैंने समय को बहते देखा है, पर मैं नहीं बहा, क्योंकि मैं प्रकृति का अवशेष नहीं, उसका जीवित साक्ष्य हूँ।